हेलो फ्रेंड, मैं हूं आपका दोस्त डॉक्टर जाहिद अली। आज मैं आपके बीच में आया हूं हमारे नए हॉस्पिटल के इनॉग्रेशन के बाद। जो हमने कैरोप्रैक्टिस को परभनी में एक नए अपडेशन के ऊपर लेकर आया है, अपग्रेड किया है उसमें। और हमने हमारी जो प्लेस थी वो चेंज किया है, आर टावर परभनी स्टेशन रोड पे। तो आज हम कैरोप्रैक्टिस के कुछ एडवांस इक्विपमेंट बताएंगे जो हम अब तक जो ट्रीटमेंट करते थे तो उसमें और हमने अपग्रेड कर आए। तो देखते हैं कुछ इक्विपमेंट जो अपग्रेड है एकदम। तो ये है हमारा कैरोप्रैक्टिस ड्रॉप टेबल। ये स्पाइन मैनिपुलेशन के लिए है, जो हम हमारे ट्रीटमेंट में यूज़ करते हैं। थेरापेटिक ट्रीटमेंट जो हम कैरोप्रैक्टिस में देते हो उसमें यूज़ करते हैं। इसमें अलग अलग ड्रॉप्स है जो अब तक परभनी में नहीं थे।